तू तो बड़ी हॉट है रे मेरी माइक्रो। तू भी बड़ा कूल है मेरी रेफरू। आइसक्रीम खाएगी? तू अपने हाथों से खिलाएगा तो। ये ले आकर वटाना छी। नहीं माइक्रो, कैसे फटीचर लोगे यार। आइसक्रीम के डिब्बे में वटाना, चॉकलेट के डिब्बे में धनिया। ए सिलेंडर, क्या कर रहा है? छोड़ उसको। गैस भाभी देखो ये आपका पति क्या कर रहा है। लग गई। अरे हरामी, वो बिंबो के चक्कर में फट जाएगा एक दिन। पूरा दिन उसके पीछे गुलू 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 गुलू। 30 सेकंड में गरम करती है वो। क्या? खाना गरम करती है 30 सेकंड में। हाँ, सिर्फ गरम करके ठंडा छोड़ देगी, पकाना नहीं आता उसको। क्या मात